अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान अली शान है, अना खातमुन नबिय्यीन ला नबी बादी। मैं नबूवत को ख़त्म करने वाला हूँ और मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। सो ताजदार ख़त्म नबूवत ज़िंदाबाद इंशाअल्लाह। व्यूअर अस्सलामु अलैकुम। आज जिस टॉपिक पे अब मैं बात करने जा रहा हूँ वो है काली खांसी यानी हुपिंग कफ। हुपिंग कफ इसे क्यों कहते हैं कि जब बच्चे अमूमन इसमें मुब्तला होते हैं 7 से 10 बरस तक, या छोटे इन्फेंट्स भी इसमें 1 साल या इससे कम, या फिर 10 साल तक होती है या 12 साल तक, इससे ज़्यादा नहीं होती। लेकिन जो ज़्यादा मुतासर करती है वो 3 साल से कम उम्र बच्चों को करती है। और जब वो खांसते हैं तो जब पीछे की तरफ सांस खींचते हैं तो हूप की आवाज़ निकलती है, इसलिए इसको हुपिंग कफ कहा जाता है। काली खांसी क्यों कहा जाता है? काली खांसी इसलिए कि खांसते खांसते जब दौरे में खांसता रहता है बच्चा तो उसका रंग नीला पड़ जाता है, जो कि काले से मुशाबा होता है, इसलिए इसको काली खांसी कहा जाता है। और ये बहुत शिद्दत इख्तियार कर ले तो ख़तरनाक हो सकती है। इसके लिए मैं इंशाअल्लाह ताला होम्योपैथिक मेडिसिन तजवीज़ करूँगा। सबसे पहले जो होम्योपैथिक मेडिसिन है वो है ड्रोसरा। ड्रोसरा 30 इसकी अगर बिलो 1 ईयर है बेबी तो उसको एक एक कतरा, सिर्फ एक एक कतरा 1 चम्मच में डालकर सुबह शाम दें। 3 दफ़ा नहीं देना, सुबह शाम दें। इंशाअल्लाह ताला इन 2 खुराकों से ही उसको फ़र्क पड़ेगा। अगर नहीं तो फिर 1 या 2 दिन मज़ीद दिया जा सकता है। इससे इंशाअल्लाह ताला उसको आराम आ जाएगा। और अलामत ये है इसकी कि बच्चा जो है वो खांसते खांसते सांस भी उसको लेना मुश्किल हो जाता है। ये ड्रोसरा की अलामत है। इस साइन सिम्टम पर आप ड्रोसरा देंगे। दूसरी जो मेडिसिन है सबसे इसके बाद जो दूसरे नंबर पर आती है वो है इपिकाक। इपिकाक की अलामत है कि इसमें बलगम से सीना पुर होता है और वो निकलती नहीं है, इखराज नहीं होता उसका, और बच्चा जो है या मरीज़ वो खांसता चला जाता है और दौरे की शक्ल इख्तियार कर लेता है। इसमें कै भी हो सकती है और मतली आती है। सबसे जो अहम साइन सिम्टम है वो है मतली का आना, और कभी कै भी हो जाती है। तो इस सूरत में इपिकाक 30 ये मेडिसिन दी जाएगी। अगर 10 साल से कम है बच्चा तो 2 कतरे, और 1 साल से कम है तो 1 कतरा सुबह दोपहर शाम देंगे। 1 चम्मच पानी में मिला लें और सुबह दोपहर शाम 1 कतरा इसका दें। और अगर 10 साल तक है तो 2 कतरे सुबह दोपहर शाम 30 पोटेंसी के इपिकाक के दिए जाएंगे। इसके बाद अगर बच्चे के सीने में बलगम है, खड़खड़ाती है, आवाज़ आती है खड़ खड़ की, और वो इखराज नहीं कर सकता, तो सबसे बेहतरीन मेडिसिन एंटिम टार्ट है, यानी एंटीमोनियम टार्टारिकम। इसको सादा लफ्ज़ों में एंटिम टार्ट कहा जाता है। तो एंटिम टार्ट 30 की ये पोटेंसी देंगे। अगर कम है, 1 साल से कम है उम्र बच्चे की, तो उसको 1 कतरा सुबह दोपहर शाम 1 चम्मच पानी में मिला कर दें। और अगर 1 साल से ऊपर है 10 साल तक तो 2 कतरे सुबह दोपहर शाम इसके दिए जा सकते हैं। और अगर बड़ा आदमी है 12 साल या इससे ज़्यादा, तो फिर इपिकाक एंटिम टार्ट 200 ये दिए जाएंगे। और इसके अलावा काली बाइक है, काली बाइक्रोम ये इसकी ख़ास अलामत ये है कि इसमें बलगम जो है वो इखराज होता है थोड़ा सा, लेकिन एक लंबी सी तार जो नीचे पाँव तक चली जाती है, वो इसकी ख़ास अलामत है, साइन सिम्टम है काली बाइक्रोम की। काली बाइक्रोम बच्चे को वही उसी तरह ही 30 पोटेंसी में हो तो 1 कतरा सुबह दोपहर शाम 1 चम्मच पानी में देंगे। और अगर बेबी बड़ा हो, यानी ये 10 साल तक 30 ही दी जाएगी, लेकिन 1 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चे को 2 कतरे सुबह दोपहर शाम 1 चम्मच पानी में मिला कर देंगे। और 1 साल से कम उम्र के बच्चे को 1 कतरा। और अगर 10 साल से बड़ा है मरीज़ तो उसको काली बाइक्रोम की 200 पोटेंसी दी जाएगी।
کالی بائکروم 200 صبح و شام، اس کے 3 قطرے 1 چمچ پانی میں ملا کر دیں۔ بس یہ جو میڈیسن ہے یہ اپنی علامات کے مطابق آپ استعمال کریں، جو میں نے سائن سمٹمز بتائی ہیں، انشاءاللہ تعالی آرام ہوگا، افاقہ ہوگا۔ اور میرے چینل جو ہے اس کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں۔ اگر کوئی بھی ایلمنٹ ہو، کوئی تکلیف ہو کسی قسم کی بھی، تو آپ کسی بھی وقت اس نمبر پر جو کہ دیا ہوا ہے 032088555744 پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔